हेलो डॉक्टर आंटी। मैं आमना की बेटी आयशा हूँ। मेरी छोटी सिस्टर अनाबिया की तबीयत बहुत ख़राब है। उसने स्कूल से आते हुए ना समोसे खा लिए थे, वो भी रेडी वाले से लेके। मैं उसको ले आती हूँ, उसको तेज बुखार। आमना, आपकी बड़ी बेटी आयशा मेरे पास आई थी। मैंने कहा आपकी छोटी बेटी अनाबिया को ले आए, उसकी तबीयत ख़राब है, मैं उसको दवाई दे देती हूँ। आप ना बच्चों को नसीहत क्या करें कि वो रेडी वाले से कोई भी चीज़ लेके ना खाया करें। ये चीज़ें मुज़र सेहत हैं। तो अभी मैं इसको चेक कर रही हूँ, इसको बुखार भी है, इसके गले में दर्द भी है। मैं इसको दवाई भी देती हूँ और इसको मैं टीका इंजेक्शन भी लगा देती हूँ। बच्चों का एहतियात लाजमी किया करें, इनकी सेहत बिल्कुल नाजुक है। इन बच्चों का एहतियात किया करें और इनको रोका करें कि ये रेडी वाले से या बाज़ारी चीज़ कोई भी ना खाएं। ये बच्चों के लिए बहुत मुज़र सेहत है। अभी मैं इसको टीका लगाती हूँ, इंजेक्शन लगाती हूँ। आप बिल्कुल फ़िक्र न करें, ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी। ठीक है, मैं दवाइयाँ भी दे देती हूँ और आप इसको बाकायदगी से खिलाया करना। इंशाल्लाह ये बिल्कुल जल्द ठीक हो जाएगी।